बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर्बलिस्ट डॉक्टर असलम चौधरी एक नई एक्सेप्शनल वीडियो लेकर आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर है। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है वो एक डिफरेंट काइंड ऑफ वीडियो है कि इसमें ये है कि ये मैंने देखा कि हर घर में तकरीबन एक दो लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों को भी डिस्टर्ब कर देते हैं इस बीमारी की वजह से। तो इसमें काफ़ी मुझे रिक्वेस्ट आई कि इसके बारे में कोई ऐसी रेमेडी दी जाए कि इस चीज़ से जान छूट जाए। तो नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है और बड़ा अहम भी है। खर्राटे जो आते हैं लोगों को, खर्राटों का मुकम्मल इलाज और उसके नुकसानात, आज हम इस पे बात करेंगे। तो ये एक ऐसी वीडियो है जो आपने एक सेकंड भी इसको आपने मिस कर दिया तो आपको समझ नहीं आएगी। तो इसको पूरा देखिएगा और इसको मैक्सिमम लोगों तक शेयर भी कीजिएगा ताकि लोगों का मैक्सिमम फ़ायदा हो। तो नाज़रीन, हम इसमें आज की जो वीडियो है इस तरह हम चलते हैं। खर्राटे पे आते क्यों हैं? नाज़रीन, इसमें खर्राटे जो आने की रीज़न होती है, ये रतूबत होती है वो साइनसेस के अंदर और इसके गले के अंदर, इसके अंदर रतूबत जो है वो जम जाती है, रतूबत अटक जाती है, जिसकी वजह से इंसान को वो रात को सोते हुए पूरा सांस वो नहीं ले सकता और साइनसेस उसके बंद होते हैं। साइनस बंद होने की वजह से, इसकी रतूबत बढ़ने की वजह से वो सांस पूरा नहीं लेता और उसको नींद भी पूरी नहीं आती। तो साथ जब वो इंसान को खर्राटे ले रहा होता है सोते हुए, तो दूसरा जो जो देखने वाला जो ये सोचता है कि ये बड़े मज़े से सो रहा है, जबकि वो ऐसा नहीं होता। उसकी नींद पूरी भी नहीं होती और नींद भी पूरी नहीं होती और उसके जो मसल्स हैं वो रिलैक्स नहीं होते, सोने के बाद भी रिलैक्स नहीं होते। और वो सोने के उठने के बाद अब वक्तन अगर दिन में कहीं भी उसको टाइम मिले तो वो फिर सो जाता है। तो बैठे-बैठे सो जाएगा, कहीं उसको थोड़ा-सा कम्फर्ट टाइम मिलेगा तो फिर वो सो जाएगा। तो इसलिए कि वो कम्फर्ट होता ही नहीं है। तो इसमें एक तो ये है कि मोटापा जो लोगों के अंदर है उन लोगों को ज़्यादा आते हैं। इनकी रतूबत जो है जमा हो जाती है, उनको ये होती है। तो इनके नुकसानात भी हैं और इसके इंसान की नींद भी पूरी नहीं होती, जिसकी वजह से इंसान अपने अदर जो एक्टिविटीज़ हैं उसको पूरा नहीं कर सकता। तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को और इसमें बेल आइकन दबा लें ताकि आइंदा आने वाली जितनी भी अच्छी वीडियो हैं वो आपको मिल सकें। और जो मेरी साबका वीडियो हैं वो भी आपके सब्सक्राइब करने आपको सामने आ जाएंगी, वहाँ कोई इन्फॉर्मेशन आपको मिले तो वो भी आप उसको गेट कर सकते हैं। तो नाज़रीन, इसको शेयर करना ना भूलिए ताकि अगर आपकी वजह से किसी के एक बंदे को भी फ़ायदा हो जाए तो उसमें आपका ये सदका जारिया है। तो नाज़रीन, इसमें आपने करना क्या है कि इसमें आपने 2 कप पानी लेना है और इसमें आपने 3 इलायची छोटी डालनी है। 3 इलायची आपने डालनी नाज़रीन, और इसमें 3 से 5 लौंग आपने डालने हैं और थोड़ी सी आपने पत्ते लेमन ग्रास के मिल जाते हैं, लेमन ग्रास आपने डालना है और इसमें दालचीनी की छोटा सा टुकड़ा डाल देना है और अदरक का छोटा सा टुकड़ा इसमें आपने डाल देना है ताकि, और उसमें आपको डालने के बाद उसको आपने इसको पकाना है। और जब वो उबलना शुरू हो तो नाज़रीन, आपने इसको थोड़ा सा उसका ढकना पीछे करके, जहाँ से भाप निकल रही हो, स्टीम निकल रही हो, तो वो आपने नाक के थ्रू आपने उसको अंदर लेके जाना है और मुंह के थ्रू आपने बाहर लेके जाना है। फिर इसी तरह से बाद में आपने फिर मुंह के रास्ते आपने अंदर लेके जाना है और दूसरी दफ़ा फिर आपने नाक के रास्ते इसको, उस स्टीम को आपने बाहर निकालना है। तो 10 से 15 दफ़ा ये आपने प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद याद रखिएगा कि इसके अंदर आपका जो मुँह से निकला हुआ या नाक से निकला हुआ कोई रतूबत जो है वो उस पानी में ना गिरे। तो इसमें आपने जब 1 कप पानी का रह जाए तो उसमें आपने थोड़ी सी, उससे 1 मिनट पहले थोड़ी सी सौंफ डालकर उसको थोड़ा सा 1 मिनट पकाने के बाद आपने उसको नीचे उतार लेना है और उसमें थोड़ा सा लेमन और हनी ऐड करके उसको आपने दिन में ये 2 दफ़ा आपने ये प्रैक्टिस करनी है। इसके साथ-साथ आपने क्या करना है कि 40 मिनट की वॉक आपने सुबह के टाइम करनी है, 40 मिनट की वॉक आपने शाम के टाइम करनी है। और उसमें आपने चलते हुए मुंह के रास्ते आपने सांस अंदर लेके जाना है और नाक के थ्रू आपने उसको बाहर निकालना है। इसके साथ साथ आपने क्या करना है कि आपने इसको अपना मोटापा कम करना है। मोटापा कम करेंगे तो, और इससे मोटापा कम होने की वजह से इस रेमेडी को हेल्प मिलेगी। और इसके साथ आपने मॉर्निंग में दही को यूज़ करना है। दही यूज़ करने से इसका प्रॉब्लम जो है कम हो जाता है। और अगर ये 8 से 10 दिन के अंदर ये प्रॉब्लम आपका कम ना हो तो फिर आप मेरे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज छोड़ के आप मुझसे एक मेडिसिन मंगवा सकते हैं
जो इस रेमेडी के साथ आप वो उस मेडिसिन को यूज़ करेंगे इंशाल्लाह तो ये कंप्लीट एरेडिकेशन आपकी हो जाएगी। तो नाज़रीन इसका ये बहुत अच्छी रेमेडी है और आपकी ये बहुत ना 90% लोगों का ये प्रॉब्लम है और जो यूजुअली लोग इससे प्रॉब्लम से बहुत तंग होते हैं। वो जिस इंसान को जिस पेशेंट को जो घराटे आ रहे होते हैं, शायद वो इतना तंग ना हो जितना कि दूसरे लोग रात में लोग दूसरे उस कमरे में सोने वाले या घर में दूसरे लोग सोने वाले तंग होते हैं। तो नाज़रीन ये बहुत ही इम्पोर्टेंट उसका है, इसको यूज़ कीजिएगा और नाज़रीन इसको अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर करें ताकि दूसरे लोगों का इसका बेनिफिट हो जाए। जो नए लोग इसमें शामिल हुए हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें चैनल को और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली अच्छी-अच्छी वीडियो आप तक मिल सकें। तो नाज़रीन इस दुआ के साथ इजाज़त चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक तआला आपको और आपकी फ़ैमिली को खुश-खुर्रम रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।